उत्तर प्रदेश, 3 hours north of Delhi. Now at the heart of the BJP's political rhetoric. But ironically, the first BJP leader who made the claim of the Hindu exodus from Kerala, the late Hukum Singh, the BJP MP from Kerala, withdrew his claim just days after. In 2016, just before the 2017 UP elections, Singh released a list of 346 Hindu families he claimed had fled from Kerala because of the targeting by mainly Muslim criminals. फैक्चुअल जानकारी के आधार पर ही ये नाम लिखे गए हैं और ये नाम भी अभी एग्जॉस्ट नहीं करते लिस्ट को. ये लिस्ट तो आगे बढ़ने की भी मुझे उम्मीद है कि 400 से पहुंचेगी या 500 पे पहुंचेगी. ये क्रिमिनल्स क्या किसी विशेष वर्ग से हैं? हाँ, विशेष वर्ग से क्या, उनके क्योंकि नाम है, किसी का नाम कयूम है, किसी का नाम अब्दुल है, किसी का नाम नसीम है, तो नाम से अंदाजा लग जाता है कौन है लोग. विदिन अ मैटर ऑफ डेज द लोकल एडमिनिस्ट्रेशन डिस्प्रूव द लिस्ट, saying close to 320 of the 346 had either moved out before the Samajwadi Party government came into power or in search of better employment opportunities. 16 people were dead. And that only 3 people had fled because of fears of extortion, leading to Hukum Singh withdrawing his claims, saying it was not a Hindu-Muslim issue. It's not about Hindus and Muslims. It's my stand. It has always been my stand. And by mistake somebody mentioned Hindu Parivar. I also asked him to correct it. And yet, the BJP has once again doubled down on the claim. With Amit Shah and Yogi Adityanath in Kerala meeting the Hindu families who reportedly fled because of the threats and returned after Yogi became the chief minister. When we asked the BJP to share a list of names of those met by Amit Shah, they shared a list of 6 families with us. But speaking to them and to locals and sifting through their claims throws up multiple loopholes in the BJP's narrative of a mass Hindu exodus triggered by the targeting of Muslim criminals. One such family whom Amit Shah met was of Vinod Singhal, a local trader who was allegedly shot dead by extortionists in 2014, forcing them to flee and to return after 2017. But at the family store, his younger brother, Sonu Singhal, refused to speak to us, telling us that he had never left Kerala. So, aap log yahan se nikle nahi the Kerala se? Lekin aapka to ye keh rahe the ki shayad aap palayan karke wapas aaye hain Yogi sarkar ke baad. Nahi, nahi. Yes. Hamare yahan mere bhai ka murder hua tha. Acha. Another person on the BJP's list who did speak to us was Rakesh Garg, who runs a sweet shop. He said he was out of town and spoke to us over the phone. While he did say that he left Kerala after he received an extortion call, he also agreed that all communities were troubled by the gundagardi. Ha, 2014 mein hamare sath hadsa ho gaya tha rangdari mangne ka. Acha. To hum ekdam se, kyunki uske mandar bhi hote 2-3 shehar ke andar. तो अपना सभी घबराया ऐसी स्थिति में, तो हमें एकदम से गिराना छोड़ना पड़ा था. तो जब 2017 में इलेक्शन हुए, इलेक्शन में सरकार बदल गई, तो जब माहौल ठीक लगा तो इधर कराना वापस आ गए. एक कैराना का लॉ एंड ऑर्डर का इश्यू था जिससे सब लोग परेशान थे, या फिर सिर्फ एक ही समाज के लोगों को टारगेट किया जा रहा था? ज्यादातर तो एक ही समाज के लोग परेशान थे. लेकिन वो किस आधार पर कह रहे हैं आप? यहाँ पे तो वो तो हर गुंडागर्दी तो हर किसी का होता है, हर किसी के खिलाफ होता है. गुंडागर्दी में तो वो सबको ही परेशान करते थे. लोकेश कुमार, अ टी शॉप ओनर हु मेट अमित शाह, इंसिस्टेड दैट इट वाज मेनली हिंदूज हु वर टारगेटेड, दो वाज अनेबल टू बैक हिज असर्शंस व्हेन पुश्ड. गुंडागर्दी जहाँ मतलब होल्ड मोमडनों का है, तो मोमडनी गुंडागर्दी करेंगे, परेशान किसको करे जाएंगे? हिंदुओं को. अब मान लो एक मकान हमारा यहाँ है, ये तो योगी जी की देन है जो हम यहाँ पड़े. नहीं, यहाँ तो अगर योगी जी की सरकार चली गई ना, एक दिन भी नहीं रह सकते हम यहाँ पे. उस टाइम पे मीडिया के जो रिपोर्ट्स आए थे उसमें ये भी कहा था कि 115 मुसलमान फैमिली भी निकले हैं यहाँ से. कहाँ से जी? यहाँ से, कैराना से. वो तो भी पलायन करके निकल गए जी. पलायन नहीं, उनका तो जो है बाहर रोजगार है, तो बाहर कपड़ा बेचे हैं, कपड़े का काम है उनका, कपड़ा बेचेंगे बाहर, तो धड़ा मारेंगे फिर यहाँ आ जाएंगे. However, those standing nearby denied this. गुंडागर्दी थी वही खत्म होगी, अब जब कोई प्रॉब्लम नहीं है जी.
कोई दिक्कत है, सब कारोबारी है। हाँ। कारोबार यहाँ है नहीं, कारोबार करने जाते हैं पानीपत में, शामली में। और यहाँ कोई हिंदू मुस्लिम का कोई मुद्दा नहीं है, कोई ब्लैंक नहीं है, कुछ नहीं है। अच्छा, लेकिन आपके सामने ही दूसरे लोग कह रहे हैं कि वो तो यहाँ से डर से निकल गए थे। जी, मैं पहले गुंडे थे ना, गुंडे गर्दी थी ना पहले। वो गुंडों के वजह से निकल गए थे, नहीं यहाँ कोई प्लान नहीं हुई आज तक। अच्छा, हिंदू मुस्लिम प्यार मोहब्बत से रहे यहाँ सब। अच्छा, आप कौन से बिरादरी के? गुज्जर हैं जी। गुज्जर के हैं। तो आप खुद यहाँ से कभी निकले नहीं हैं? नहीं नहीं जी, कभी नहीं। अच्छा, लेकिन ये तो कह रहे डर से निकले, आप कह रहे हो रोजगार के लिए निकले? रोजगार के लिए जाते हैं, ये भी जाते हैं जी, पानीपत जाते हैं नौकरी करने के लिए, मजदूरी करने के लिए, क्योंकि रोजगार नहीं है यहाँ, कोई फैक्ट्री वैक्ट्री तो है नहीं जी। In the markets of Kerala, traders of all faiths agree that the Gundagardi was not, as the BJP suggests, a communal issue. देखिए, मैं स्पष्ट तौर से बता देना चाहता हूँ अभी सभी सुनने वालों को कि कैराना में कभी भी सांप्रदायिक झगड़ा तो हुआ नहीं, ना यहाँ पे कोई हिंदू मुस्लिम वाला इशू है। तो हाँ, ये सच्चाई है कि यहाँ 2014 में जो पिछली सरकार थी हमारी, उसमें जो है बदमाशी बहुत चरम सीमा पर पहुँच गई थी, और बदमाशों के द्वारा जो है बहुत से व्यापारियों से रंगदारी मांगी गई, और उन्हें ना देने पर दिन दहाड़े मर्डर करने की चेतावनी दी गई। ये जो जिनको ये खत मिले, ये धमकाने वाले खत मिले, और जिनसे पैसे मांगे गए और बाद में जो चले भी गए, ये सारे सिर्फ हिंदू थे? देखिए, ये अजब इत्तफाक भी हो सकता है। देखिए, मेरा तो मानना है बदमाशों को जाति नहीं होती, पहली बात तो यही है, बदमाश जो है बदमाश है, चाहे वो किसी भी जाति का है। लेकिन ये कह लो कि भाई बदमाश किसको ढूंढेगा, अच्छे पैसे वाले को जो दे सकता हो, या तो आप ये कह लीजिए कि भाई वे बाजार के जो मौजूद लोग थे 5-7 जिन पर भी दृष्टि गई, वे एक विशेष कम्युनिटी से थे, जो तो आप ये कह लीजिए। लेकिन बाद में पता लगा, बाद में लोग बताते हैं कि दूसरी कम्युनिटी लोगों को भी जो है 2-4 को चिट्ठी गई है। Not just the locals, the district administration too does not have any official proof of the large scale Hindu exodus yet. The district magistrate refused to speak to us on camera but said that verification had found only 2-3 families whose family members had been killed and they'd left Kerala. They are now doing a survey to see actually how many people had left and how many have returned. But what of the criminals themselves? As per media reports, the criminal whose name crops up most often is Muslim, Mukim Kala, said to be the main force behind the extortion threats and violence. Kala, however, was arrested in 2015 when the Samajwadi Party government was in power. At the time of his arrest, he was accused of 14 murder cases. 3 Hindus, 11 Muslims. He was killed in 2021 in a shootout in jail. The BJP candidate for the Kerala seat, Mriganka Singh, is the daughter of Hukum Singh, who had first raised the issue. In her speech, she refers to law and order concerns. But when asked, she and her supporters too agree the so-called exodus was not a communal issue. But इसमें जो बीजेपी आप जो कर रहे हैं वो एक इसको एक सांप्रदायिक रंग भी दे रहे हैं कि हिंदू पलायन हो, हिंदुओं का पलायन हो रहा है, हिंदूज आर लीविंग और माइग्रेटिंग। ये भी एक सच्चाई है कि इसमें से जो लोग ज्यादातर छोड़ के गए वो हिंदू समाज से रहे हैं, और जो लेकिन ये इसलिए नहीं हो सकता, जो मैं व्यापारियों से बात कर रही थी उनका ये कहना था वो एक इत्तेफाक की बात है, क्योंकि व्यापारी ज्यादातर हिंदू थे, जो बड़े व्यापारी थे, ये सांप्रदायिक का ये नहीं था कि ये हिंदू को टारगेट कर रहे हैं, लेकिन बीजेपी जो बता रही है वो ऐसे ही प्रेजेंट कर रही है ना कि हिंदूज को टारगेट किया जा रहा था। नहीं, पर ये भी तो एक फैक्ट है कि जो लोग यहाँ से छोड़ कर गए थे वो लोग हिंदू व्यापारी रहे थे, और वो यहाँ पर बहुत मजबूरी से छोड़ के गए, अपने घरों में ताले बंद करके गए, और 2017 के बाद स्थितियाँ इतनी बदली है कि कानून व्यवस्था का राज है, और योगी जी का जो एक जीरो टॉलरेंस है अपराध के प्रति, उस कारण से यहाँ पे स्थितियाँ नियंत्रण में है, और अनेकों परिवार, कम से कम भी 20-25 परिवार उस लिस्ट में से वापस लौट कर यहाँ पे स्थापित हुए हैं कैराना में। सच्चाई तो ये है कि दे आर ट्रेडर्स, बिजनेसमैन, उनको टारगेट किया गया, दे हैपन टू बी हिंदूस। यस, उनको इसलिए तो नहीं टारगेट किया गया क्योंकि वो हिंदू हैं, उनको इसलिए टारगेट किया गया क्योंकि उनके पास पैसे हैं। हाँ जी, है ना? जी जी, वो संपन्न व्यापारी थे। हाँ। और इसी कारण उनको टारगेट किया गया। पॉलिटिकल रेटोरिक्स असाइड, द ग्राउंड रियलिटी सीम्स टू बी दिस। व्हाइल मेनी हियर एग्री दैट द स्पेक्टर ऑफ क्रिमिनलिटी वाज मच वर्स ड्यूरिंग द समाजवादी पार्टीज रूल, देयर इज वेरी लिटिल एविडेंस टू बैक द बीजेपी क्लेम्स
of a mass Hindu exodus triggered by the selective targeting of Muslim criminals. With camera person Mohammed Mursaleen, this is Mariam Alavi for NDTV.